नोकिया 105 क्या है बॉक्स में, देखते हैं। 15.7 आवर्स का 21.9 टॉक टाइम और स्टैंड बाई मिल जाता है। एलईडी टॉर्च, 1.8 इंच का डिस्प्ले, स्टोरेज 2000 कॉन्टैक्ट्स, FM रेडियो एंड फ्री गेम्स। यहाँ पे आपको फ़ोन में मिल जाएगा 1 हैंडसेट, 1 चार्जर, 1 बैटरी एंड 1 यूज़र मैनुअल। यहाँ पे साइड में लिखा है, मैंने इंडिया से परचेस किया है, तो यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे इसका प्राइस जो कि है 1399, लेकिन मुझे सस्ते में पड़ा है। 2 वोल्टेज का चार्जर मिल जाता है, 240 वोल्टेज वाला। अब देखते हैं इसमें क्या है। यहाँ पे बॉक्स में मिलता है एक फोन जिसकी बैटरी अंदर होगा। इसको यहाँ पे साइड में रखते हैं, देखते हैं। ये है बॉक्स में मिलता है एक डेटा केबल यानी चार्जर, आप यहाँ पे देख सकते हैं। बॉक्स में मिलेगा नॉर्मल DC 5 वोल्ट 550 एम्पियर वाला, मिली एम्पियर वाला चार्जर। यहाँ पे बॉक्स में एक बैटरी फ़ोन की जो कि है 800 mAh वाली BL5CB बैटरी। और बॉक्स में मिल जाता है कुछ यूज़र मैनुअल अलग अलग भाषाओं में। इंग्लिश नहीं, यहाँ पे इंग्लिश में दिया गया है। अब देखिए फ़ोन को बूटअप करके। गलती से गलत हो गया मुझसे। यह नोकिया का फोन। ये है यहाँ पे नोकिया का फ़ोन। आपको यहाँ पे मिल जाएंगे कॉन्टैक्ट्स, लेकिन ये फ़ोन में मेमोरी कार्ड और सब कुछ नहीं दिया गया है। इसमें आपको कॉन्टैक्ट अलग से सिम कार्ड में से डालना पड़ेगा। ब्लूटूथ कोई शेयरिंग मोड पे नहीं दिया गया है इसमें। ये रहा आपका कैलेंडर, ये आपका सेटिंग्स, ये टोन सेटिंग्स, ये नोकिया का ओरिजिनल वाला रिंगटोन। डन। फोन काफी अच्छा है, नोकिया पीछे से मैट ब्लैक कलर है। और यहाँ पे फोन नए काफी फीचर्स दिए गए हैं लॉक कीपैड के लिए। ऑडियो जंगल।